आप देख रहे हैं डर की जानकारी। तो ये कहानी शुरू होती है उस मकान से। वह मकान भले ही बंद था, मगर लोगों का कहना था यहाँ पर उस भूत की दहशत बहुत अधिक है जो दिखाई भी नहीं देता है। हमें तो उस जगह के पास जाने से भी डर लगता है। जब ये बात सभी लोग करते हैं, वो लड़का जो कि आज अपने गांव में आया था, वह हंसने लगता है क्योंकि वह शहर से आया था। वह इस बात पर यकीन नहीं करता है। वह लोग कहते हैं तुम्हें हंसी आ रही है, जबकि भूत होते हैं। वह लड़का कहता है मुझे इन सभी बताओ से दूर रखो, मुझे यकीन नहीं है। जो नजर ही नहीं आता है उससे डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वह कोई नहीं है। ये सुनकर वह सभी कहते हैं कि अगर तुम्हें भी डर का सामना करना है तो तुम्हें रात के समय में उस मकान में जाना चाहिए, वह बहुत समय से बंद पड़ा है। तो उस जगह पर जाने से लोग डरने लगते हैं। वह लड़का कहता है ठीक है, अगर तुम कहते हो मैं उस जगह पर आज ही जाता हूँ। कुछ लोग उस लड़के को उस जगह पर ले जाते हैं, दूर से दिखा देते हैं। वह कहते हैं अब तुम्हें अपने आप ही उस जगह पर जाना होगा, हम यहाँ पर बैठकर इंतजार करते हैं। वह लड़का चला जाता है। वह देखता है ये छोटा सा मकान जो कि गांव से कुछ दूरी पर यहाँ पर बना है, बहुत बुरी हालत में लगता है। ये पर कोई भूत भी हो सकता है, मुझे यकीन नहीं है। वह उस घर के पास गया और कुछ महसूस हुआ था, जबकि गर्मी का मौसम था, लेकिन घर के पास ठंड का अनुभव होना कुछ समझ नहीं आया है। वह सोचता है यहाँ पर ठंड हो सकती है, इस बात पर यकीन नहीं किया जा सकता है, लेकिन फिर भी वह डरता नहीं है। वह उस घर के अंदर जाता है, लेकिन उसमें कुछ आवाजें आती है, जैसे कोई बात कर रहा है, मगर यह आवाज बाहर नहीं आती है। घर के अंदर कोई नहीं है, क्योंकि कोई भी नजर नहीं आता है, मगर यह आवाज क्यों आती है। वह सभी जगह पर घूमता उन आवाज को समझने की कोशिश करता है, मगर समझ नहीं आता है। कोई यहाँ पर नहीं है, मगर बात ऐसे होती है जैसे कोई है। वह लोग सही कहते हैं यहाँ पर भूत है। वह बाहर आ जाता है। वह डरता नहीं है, लेकिन उसे कुछ एहसास हो गया था, ये पर कुछ है। जब वह लोगों के पास आया तो वह कहता है तुम सही कह रहे हो, मगर वह आवाज किसकी है कोई नहीं जानता है। डर सभी को लगता है, मगर कोई जान नहीं पाया है वह आवाज क्यों आती है, उस जगह पर कौन है। कुछ बातें यकीन के लायक नहीं है, मगर कुछ तो है जो हमारी समझ से दूर है। भूत की कहानियाँ, क्योंकि जब हमें कुछ नजर नहीं आता है हम यकीन नहीं करते हैं। तो दोस्तों ये कहानी यही समाप्त होती है। दोस्तों अगर वीडियो